الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قابل احترام بزرگو عزیز دوستو اور ساتھیو چند دنوں میں ذلحجہ کا مہینہ شروع ہونے والا ذلحجہ کے اس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایک عید مقرر فرمائی ہے جسے ہم لوگ اپنے عام محاورے میں بقرعید کہتے ہیں اور عربی زبان میں اس کو عید الاضحیٰ کہا جاتا ہے یعنی قربانی کی عید. اللہ نے اس مہینے میں دو عبادتیں مقرر فرمائی ہیں، ایک ہے قربانی، دوسرے ہے حج، اور ان عبادتوں کے ساتھ اللہ نے یہ عید جوڑی ہے. حج کی عظیم عبادت جو مسلمانوں پر فرض کی گئی ہے، اسلام کی بنیاد پانچ ارکان پر رکھی گئی ہے جس میں سے ایک رکن حج بیت اللہ ہے، اس شخص کے لیے جو حج کی استطاعت رکھتا ہو. اور حج کے اندر بھی قربانی شامل ہے، حج کے مناسک میں شامل ہے، اور حج کے علاوہ بھی پوری دنیا کے مسلمانوں کو، ان میں سے استطاعت رکھنے والوں کو قربانی کا حکم دیا گیا ہے. حج اور قربانی کی یہ دو عبادتیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے خاص تعلق رکھتی ہیں، اور گویا یہ عبادتیں ہم کو یاد دلاتی ہیں کہ ہمارا تعلق ملت ابراہیم سے ہے. اللہ نے ہمیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور حضرت ابراہیم کی ملت میں پیدا فرمایا. حضرت ابراہیم کے بعد جتنے پیغمبر دنیا میں آئے سب ان کی اولاد میں آئے، اور سب نے اپنے کو منسوب کیا حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف، اس لیے ہم ابراہیمی ہیں، اور ابراہیمی ہونے کی حیثیت سے بھی اور محمدی ہونے کی حیثیت سے بھی جو سب سے پہلی بنیاد ہے ہمارے دین اور ایمان کی، وہ ہے عقیدہ توحید، ایک اللہ کی عبادت اور بندگی. حج کے موقع پر بھی انسان اللہ کی عبادت کرتا ہے اور ہر قسم کے شرک سے اپنے کو دور رکھتا ہے، اور پوری زندگی میں مسلمان اس پر کاربند، اس پر عمل پیرا ہوتا ہے. بلکہ مسلمان ہونے کے لیے سب سے پہلی چیز یہ ضروری ہے کہ وہ شرک سے بیزاری اور بے تعلقی کا اظہار کرے. اس لیے ہمارا جو کلمہ ہے وہ کلمہ ہے لا الہ الا اللہ، جس میں پہلے گویا شرک کی نفی ہے پھر توحید کا اقرار ہے. اگر کہا جائے ہو اللہ احد، جیسے سورہ اخلاص میں ہے قل ہو اللہ احد، تو اس سے بھی توحید کا مضمون ادا ہو جاتا ہے، وہ اللہ ایک ہے. انما اللہ الہ واحد، اللہ بس ایک الہ ہے. لیکن جو کلمہ مقرر کیا گیا اس کلمے میں لا الہ پہلے رکھا گیا، کیونکہ دنیا میں انسان
बहुत सी गुमराहियों में मुब्तला होता है, लेकिन सबसे बड़ी गुमराही दुनिया में यह है कि इंसान अल्लाह के साथ अल्लाह की मखलूक को शरीक करने लगे। जो अल्लाह की मखलूक है उसको अल्लाह के बराबर करार दे दे। इसीलिए दुनिया में जितने पैगंबर आए हैं, हजरत आदम से लेके हमारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, सारे पैगंबरों ने सबसे पहली दावत तौहीद की थी। क्यों? इस वजह से कि इस जमीन पर जितने जुल्म हैं, जितनी गुमराहियां हैं, उनमें सबसे बड़ा जुल्म और सबसे बड़ी गुमराही यह है कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक किया जाए। ये जमीन, आसमान, चांद, सूरज, सारी कायनात, इंसान, जिन्नात, सारी मखलूकात, सबको एक अल्लाह ने पैदा किया, कोई उसमें अल्लाह का शरीक नहीं, कोई नहीं। जमीन का कोई इंच ऐसा नहीं है जो खुदा के सिवा किसी और ने बनाया हो। गल्ले का कोई एक दाना नहीं है जो खुदा के सिवा किसी और ने बनाया हो। सब कुछ एक अल्लाह ने बनाया है, और उस अल्लाह के साथ अल्लाह की मखलूक को शरीक करार दे दिया जाए, ये सबसे ज्यादा अल्लाह को नाराज करने वाली चीज है। इसीलिए अंबिया किराम सबसे पहले उसी की दावत देते हैं, या अय्युहन्नास कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, लोगो ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, कामयाब हो जाओगे। सबसे पहली दावत यही होती है। बुराइयां और भी हैं और उन बुराइयों को भी अंबिया किराम जरूर मिटाते हैं, उनसे रोकते हैं, जबान से रोकते हैं, जितनी ताकत होती है ताकत से रोकते हैं, हर किस्म के जुल्म को खत्म करते हैं, बुराइयों को मिटाते हैं। मगर उनकी फहरिस्त में सबसे पहला नंबर यह होता है, शिर्क को मिटाना। हमारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के मुकर्रमा में मबऊत हुए, आप पैदा हुए, और विलादत के बाद जब आप बचपने की उम्र को पहुंचे, फिर जवानी की उम्र को पहुंचे, तो आपने मक्के में एक मिसाली जिंदगी गुजारी। लोग सब आपकी सदाकत, सच्चाई, अमानत उसके मुअतरिफ थे, मगर फिर अचानक मक्के वाले दुश्मन हो गए। क्यों हुए दुश्मन? किस बात पे हुई दुश्मनी? किस बात पे हुआ इतना बड़ा इख्तलाफ? क्यों चाहने वाले नफरत करने वाले बन गए, दोस्त दुश्मन बन गए, रिश्तेदार जान के दुश्मन बन गए? क्यों हुआ ऐसा? उस वक्त तक और अहकाम भी नहीं आए थे, बस यही एक चीज थी। जब आपने दावत देनी शुरू की सफा पर चढ़कर, और आपने फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, तो सारे लोग दुश्मन हो गए, क्योंकि वो शिर्क में मुब्तला थे, बुतों को पूजते थे, काबतुल्ला में भी उन्होंने बुत रखे हुए थे, लिहाजा लड़ाई इसी पे शुरू हुई। फिर मक्की जिंदगी में सीरत पढ़ें, हम लोग सीरत नहीं पढ़ते, सीरत पढ़ना चाहिए। सीरत पढ़ेंगे तो आपसे मोहब्बत पैदा होगी, आपकी मारिफत पैदा होगी, मारिफत पैदा होगी तो मोहब्बत पैदा होगी, आपके मिशन, आपके पैगाम को समझ सकेंगे हम, जब हम सीरत पढ़ेंगे। मक्की जिंदगी आपकी देखिए, कदम कदम पे आपकी कश्मकश है मक्के वालों से। किस बात पे है? किस बात पर है कश्मकश? जमीन के किसी टुकड़े के लिए, सोने के किसी खजाने के लिए है, हुकूमत की किसी कुर्सी के लिए है, किस चीज के लिए है? बस एक ही चीज के लिए, मक्के के सरदारान, आपके कबीले के लोग, दूसरे कबाइल के लोग सब ये कहते थे कि आप ये कहना छोड़ दीजिए कि एक अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, ये कहना आप छोड़ दीजिए। हमारे बाप दादा क्या गुमराह थे, गलती पर थे,
हमारे बाप दादा जो करते आए हैं वो हम करेंगे, हमारे बाप दादा इन बुतों को पूजते थे हम इन बुतों को पूजेंगे, आप ये कहना छोड़ दीजिए बस। और अगर आप सीरत पढ़ेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि हजार बार नऊज बिल्ला अगर बिलफर्ज हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चीज में नरमी अख्तियार फरमा लेते और खामोशी अख्तियार फरमा लेते तो आपकी बाकी तमाम बातों को लोग कबूल कर लेते, और ना कम से कम दुश्मनी और लड़ाई तो सारी की सारी खत्म हो जाती है, क्योंकि असल लड़ाई सिर्फ इसी की थी, असल दुश्मनी सिर्फ इसी पर थी, सिर्फ इसी। अजअल अल आलिहा इलाहा वाहिदा इन हाज़ा लशयउन उजाब, सारे माबूद छोड़ के एक बना दिया, अजीब बात है। हम तो ये नहीं कर सकते, हमने जो अपने बाप दादा को जिस तरीके पर पाया है हम उस तरीके पर रहेंगे। क्या आप ये चाहते हैं कि हमको हमारे बाप दादा के तरीके से हटा दें? ऐसा नहीं हो सकता। बस ये थी असल लड़ाई। और अंबिया के किस्से कुरान मजीद ने जिक्र किए, देख लीजिए सारे अंबिया की सीरतें ऐसी ही हैं, एक अल्लाह की इबादत और बंदगी, ये इस रूए जमीन पर सबसे बड़ी नेकी है, और उस अल्लाह के साथ जिसके बराबर कोई नहीं है, किसी तरह किसी दर्जे में नहीं है, जिसका कोई हमसर नहीं है, जिसका कोई शरीक नहीं है, उसके साथ किसी को शरीक कर देना, उसके बराबर किसी को करार दे देना, ये इस जमीन पर सबसे बड़ा जुल्म, सबसे बड़ी नाफरमानी। तमाम अंबिया का पैगाम यही है। हजरत इब्राहिम की जिंदगी को अल्लाह ने एक खास इम्तियाज अता फरमाया है, हजरत नूह को आदम सानी कहा जाता है। हजरत आदम तो पहले इंसान थे जो इस जमीन पर आए, तो हजरत आदम के जमाने में तो शिर्क नहीं था। फिर हजरत आदम के बाद और भी बाज अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम आए जिन्होंने लोगों की दुनिया में रहनुमाई की, अच्छे आमाल और अखलाक सिखाए उनको, और जिंदगी गुजारने के तौर तरीके भी सिखाए, पेशे भी सिखाए गए अंबिया के जरिए से। कपड़ा बुनना है, लिखना है, पढ़ना है, और खेती करना है, दवाएं हैं, बढ़ई का पेशा है, तामीर की कफन है, ये भी अंबिया के जरिए से रहनुमाई की गई और आमाल व अखलाक की रहनुमाई की गई, मगर उस वक्त शिर्क नहीं था। फिर उसके कुछ अरसे के बाद शिर्क पैदा हुआ आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि शैतान जो इंसान का दुश्मन है वो ये चाहता है कि इंसान जो है वो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में चला जाए। ये शैतान को खुश करने वाली चीज है, और उसके लिए जो सबसे ताकतवर चीज उसके पास है वो ये है कि इंसान को शिर्क में मुब्तला करे, शिर्क पे खत्म हो जाए उसकी जिंदगी बस। क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता और इंसान शिर्क से बचता है तो कितना ही बड़ा गुनहगार हो अल्लाह ताला उसे एक मर्तबा माफ फरमा देंगे और जन्नत में दाखिल फरमा देंगे, तो इबलीस की और शैतान की जो तमन्ना है वो पूरी नहीं होगी, उसकी ख्वाहिश पूरी नहीं होगी। इसलिए शैतान क्या चाहता है, ऐसे गुनाह में मुब्तला करो कि इसके लिए मग़फ़िरत का दरवाजा बंद हो जाए, इसलिए वो पूरा जोर लगाता है, उसका काम है वो कर रहा। तो फिर शिर्क पैदा हुआ, उसके बाद हजरत नूह आए। फिर हजरत नूह के जमाने में सैलाब आया तो सारे लोग खत्म हो गए, तो फिर उनकी औलाद से सिलसिला चला, इसलिए उनको आदम सानी कहा जाता। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जिंदगी और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी, इन दोनों की जिंदगी में तौहीद का पैगाम एक खास रंग में है, और तौहीद का पैगाम ही उनकी जिंदगी में सबसे ज्यादा नुमाया है। इसीलिए हम अर्ज करते रहते हैं कि हमारे बच्चों को भी हजरत नूह की जिंदगी से बाखबर होना चाहिए, हजरत इब्राहिम की जिंदगी से बाखबर होना चाहिए, और खुद हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से भी हमारे बच्चों को बाखबर होना चाहिए। आज भी दुनिया में जिस चीज से
लोग दुश्मनी करते हैं वो यही है। बाकी आप दूसरी अच्छी अच्छी बातें कहें, आप कहें नमाज पढ़ो, आप कहें झूठ मत बोलो सच बोलो, नाप तोल सही करो, फलां करो, लोग बोलेंगे बहुत अच्छा है, उस पर नाराज नहीं होंगे। जब आप कहेंगे भाई ये तरीके छोड़ दो जो बाप दादा से चले आ रहे हैं और एक अल्लाह के बंदे बन जाओ और अल्लाह के साथ अल्लाह की मखलूक पर शरीक मत करो, तब लोग नाराज हो जाएंगे। तो आज भी वही, तो हमको मालूम होना चाहिए हम क्या हैं, हम क्यों मुसलमान हैं, हमारे नबी ने क्या पैगाम दिया, सारे नबियों ने क्या पैगाम दिया, हमारा ईमान तो सारे अंबिया के ऊपर है। तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जिंदगी और हजरत इब्राहिम की जिंदगी अंबिया इकराम में एक खास हैसियत रखती है। उसको समझने के लिए कभी दूसरों की चीज से भी बाज बातें समझ में आती हैं अपनी बातों के साथ साथ। हमारे मुल्क में कई बरस पहले सीरियल चल रहा था एक द बाइबल के नाम से, उसमें बहुत से नबियों के किस्से पेश किए गए। हमने तो नहीं देखा, हम सुनते रहे। फिर उसके बाद एक मौके पे आके वो सीरियल रुक गया, बंद हो गया। क्यों रुक गया, क्यों बंद हो गया? इसलिए कि हजरत इब्राहिम की जिंदगी का नंबर था। उससे पहले के अंबिया की जिंदगी को उन्होंने अपने मंशा के मुताबिक दिखा लिया, यानी तौहीद के पैगाम को ज्यादा हाईलाइट नहीं किया, दूसरे पहलू जिंदगी के दिखा लिए। लेकिन जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी को दिखाने का नंबर आया तो उनको लगा कि इस उनसुर को जरा छुपा करके, दूसरे अनासिर अगर उनकी जिंदगी के जाहिर करना चाहें तो कुछ भी नहीं है, कर ही नहीं सकते। हजरत इब्राहिम को पेश करना है तो बस ये पेश करना है कि वो एक अल्लाह की इबादत और बंदगी करते थे और हर किस्म के शिर्क और बुतपरस्ती के सबसे बड़े मुखालिफ और दुश्मन थे अपने बचपन से, जब वो छोटे बच्चे थे उस वक्त से लेके जवान होने तक, और जब अल्लाह ने उनको हिकमत से, इल्म से, नबूवत से सरफराज फरमाया, उस वक्त तक उनकी पूरी जिंदगी इससे भरी हुई है कि वो बस शिर्क को कबूल करने वाले नहीं थे, वो एक अल्लाह की इबादत करने वाले थे, हर किस्म के शिर्क से बेजार थे। और उनकी जिंदगी के इस उनसुर को दबा करके उनकी जिंदगी के कुछ और पहलू पेश किए जाएं, ये मुमकिन ही नहीं था। और जब ये मुमकिन नहीं नजर आया तो उन्होंने सीरियल बंद कर दिया, क्योंकि इस मुल्क में दिखाने की उनको जुरत नहीं हुई। और जो चीज हमारे ईमान और अकीदे के खिलाफ है उसको तो बहुत जोर शोर से दिखाते हैं, और जब उसका नंबर आया तो फिर उसको उन्होंने बंद कर दिया। तो गैरों की इस बात से भी कुछ समझ में आता है हमें कि अल्लाह ने उनकी जिंदगी को क्या खसूसियत दी। मगर हम लोग ज़िलहिज्जा के इस महीने में कुर्बानी करते हैं और अल्लाह अपने कर्म से हमारे गुनाहों को माफ फरमाए और हरमैन शरीफैन के मामूलात बहाल हो जाएं। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमाए, हमें बार बार मकबूल हाजिरी नसीब फरमाए, हरमैन शरीफैन की हिजाज मुकद्दस की अल्लाह ताला हर तरह से हिफाजत फरमाए। तो कुर्बानी करते हैं हर साल, हर जगह करते हैं मुसलमान, और दुआ भी पढ़ते हैं जो हजरत इब्राहिम की जबान से निकले हुए कलिमात पर मुश्तमिल है, इन्नी वज्जहतु वज्हिय लिल्लज़ी फतरस समावाति वल अर्ध हनीफा वमा अना मिनल मुशरिकीन, कि मैंने अपनी जात को पूरी तरह से सबसे काट करके एक अल्लाह की तरफ फेर लिया है जिसने आसमानों और जमीनों को पैदा किया है, मैं सबसे कट के उसकी तरफ फिर गया हूं, मुतवज्जे हो गया हूं, मैं शिर्क करने वालों में से नहीं हूं। मगर यह कि यह सिर्फ हमारी जबान पर है, हमारे दिल दिमाग में नहीं आया है। जरूरत है कि हमारे दिल दिमाग में आए और हमारे बच्चों के दिलो दिमाग में आए, और यह फितरत की आवाज है। और दुनिया में जितने पैगंबर आए हैं सब पैगंबरों की तालीम है। इस मुल्क में भी जरूर पैगंबर आए होंगे, यकीनन आए होंगे। तो इस मुल्क में भी जो मजहबी किताबें इस मुल्क के लोगों की हैं उनके अंदर भी तौहीद की तालीम मौजूद है। गर्ज तौहीद फितरत की आवाज है और तमाम पैगंबरों का पैगाम है, और इंसान की फितरत तौहीद ही को कबूल करने वाली है। फितरत मस्ख हो जाती है तो इंसान शिर्क के रास्ते पर चलता है। इस मुल्क में कोशिशें इसकी हो रही हैं, हमने अपना काम नहीं किया, हम मजबूत नहीं हुए, हम दाई नहीं बने, तो लोग अब हमको मधु बना रहे हैं और लोग अब हमारी औलादों को शिर्क में मुबतला करने की साजिशें और काम कर रहे हैं।
तो जरूरत है कि हम हजरत इब्राहिम की जिंदगी को पढ़ें, हजरत नूह की जिंदगी को, तमाम पैगंबरों की जिंदगी को, और जिस पैगंबर की उम्मत में है और जिनका सबसे ज्यादा एहसान है हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी सीरत मुबारका को पढ़ें और तौहीद के पैगाम को अपने दिलो दिमाग के अंदर पैवस्त करें और अल्लाह के बंदों तक तरीके के साथ उसको पहुंचाएं। अल्लाह ताला हम सबको अपने दीन का सही फहम नसीब फरमाएं और जो उसके तकाजे हैं अल्लाह ताला उन पर अमल करने की अल्लाह ताला हमें तौफीक नसीब फरमाएं। सुन्नतें अदा फरमाएं। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قابل احترام بزرگو عزيز دوستو اور ساتھیو चंद दिनों में ज़िलहिज्जा का महीना शुरू होने वाला है। ज़िलहिज्जा के इस महीने में अल्लाह ताला ने हमारे लिए एक ईद मुकर्रर फरमाई है जिसे हम लोग अपने आम मुहावरे में बकरईद कहते हैं और अरबी ज़बान में उसको ईदुल अज़्हा कहा जाता है, यानी कुर्बानी की ईद। अल्लाह ने इस महीने में दो इबादतें मुकर्रर फरमाई हैं, एक है कुर्बानी, दूसरे है हज।